हेलो गाइस, स्वागत है को न्यू वीडियो में। अगर आज की वीडियो में बात करने वाले अपने BGMI में SFX क्वालिटी को कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं वही बताने वाला आज की वीडियो में। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने गेम ओपन करना है, एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको ऑडियो का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन मिल जाएंगे SFX क्वालिटी में, तो लो, हाई और अल्ट्रा। आपको जो सा देख लेगा आपको अप्लाई कर देना है। सिलेक्ट करके परमिशन मांगेगा, ओके पे क्लिक करना, बैक करना और आपका ये अप्लाई हो जाएगा। तो अगर इस तरीके से आप भी अपने BGMI में SFX क्वालिटी को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो गाइस आज की वीडियो में से इतना ही। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।